दुनिया में सबसे ज्यादा गूंजने वाली आवाज अजान की है। फजर की अजान सबसे पहले इंडोनेशिया से शुरू होती है, फिर मलेशिया, श्रीलंका, भारत, अफगानिस्तान, पाकिस्तान, सऊदी अरब, मशकत, कुवैत, दुबई, यमन, ईरान, इराक, इस्तांबुल, लीबिया और अमेरिका तक लगातार 9 घंटे फजर की अजान होती हुई वापस इंडोनेशिया में पहुंच जाती है, जहां जौहर की अजान का वक्त हो जाता है। इसी तरह 5 वक्त की आवाज से पूरी दुनिया में एक भी सेकंड ऐसा नहीं गुजरता जब अजान की आवाज नहीं आती हो। तब आप सभी भाइयों से गुजारिश है, अल्लाह की इस कुदरत को सभी दोस्तों को पहुंचाए ताकि अल्लाह ताला आपकी सब दुआ कबूल फरमाए। आमीन।